हेलो नमस्ते, स्वागत है आपका टॉट्स एंड मॉम्स में। मेरा नाम है कविता। आज मैं बना रही हूँ बॉटल गार्ड या लौकी का सूप। ठंडी बहुत पड़ रही है आजकल और बहुत जगह भारत में इतनी ठंड की मौसम है कि खाना खाने को बहुत मन ही नहीं करता है। तो लिक्विड बहुत ज़्यादा लेना चाहिए क्योंकि फ्लू, कॉफ, कोल्ड वगैरह ये कंट्रोल करता है। तो बहुत सारे घरों में आप देखेंगे आजकल सूप बनते रहते हैं। तो सूप का पैकेट लाके इंस्टेंट सूप बनाने से बेहतर है क्विकली सूप घर में ही बना दें। लौकी एक बहुत ही हेल्दी इंग्रेडिएंट है। सूप में जब बनाते हैं इसे यूज़ करके तो बहुत टेस्टी भी बनता है। इसमें आयरन, विटामिन और मिनरल बहुत ज़्यादा है और 90% वाटर है इसमें, तो बहुत फ्रेश रखता है हमें। ये फाइबर भी बहुत ज़्यादा है, तो कॉन्स्टिपेटेड हैं बच्चे तो तब भी इसे दीजिएगा, बहुत अच्छा रहेगा। जनरली सूप ठंडियों के मौसम में जब सर्दी बुखार भी है बच्चों को तो दें तो उन्हें पसंद भी आता है। और क्योंकि इसमें मैंने ये मूंग दाल भी ऐड किया है तो बहुत ही न्यूट्रिशियस बन जाएगा ये, और डबल न्यूट्रिशियस। तो क्विकली चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाए। इस सूप को बनाने के लिए मैंने जो भी सामग्री यूज़ किए हैं उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, उस ब्लॉग में चेक कर सकते हैं या फिर यहाँ एक स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा। बहुत आसानी से बहुत कम सामग्री उपयोग करके मैं इस सूप को बना रही हूँ। यहाँ पे सबसे पहले एक प्रेशर कुकर में मैं मक्खन डाल रही हूँ, आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं। ये शैलट्स हैं, इसे थोड़ा सा पतला काट के मैंने डाला है। स्किप कर सकते हैं पर थोड़ा डालेंगे तो फ्राई करेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट मिलेगा। अदरक और लहसुन डाल रही हूँ मैं यहाँ पे। इसे भी अच्छी तरह से सिर्फ 1 मिनट फ्राई कर लें। बाद में ये लौकी को मैंने छिलका निकाल के मोटा मोटा काट के रखा है, इसे भी थोड़ा फ्राई कर लीजिएगा। इसके साथ में डाल रही हूँ मूंग दाल, आप मसूर दाल भी डाल सकते हैं यहाँ पे। अच्छी तरह से मिक्स करिएगा और बहुत जल्दी पकाना है तो गर्म पानी डालिएगा, वरना इट्स ओके टू पुट नॉर्मल वाटर। 1 कप डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा, पानीदार बन जाएगा तो बहुत अच्छा नहीं रहेगा सूप और न्यूट्रिशियस नहीं रहेगा। मैं यहाँ पे जीरा का पाउडर डाल रही हूँ, आप चाहे तो काली मिर्च का पाउडर या मिर्ची का पाउडर या 1 मिर्ची काट के भी डाल सकते हैं, हरी मिर्च नो प्रॉब्लम। बट बच्चों के लिए दे रहे हैं तो थोड़ा सा तीखापन कम ही रखिएगा। 1 या 2 विज़ल तक इसे पकाना है हमें। अगर आप बर्तन में वैसे ही पका रहे हैं तो 20 मिनट लग जाएंगे उसे सॉफ्ट होने में। कुछ ऐसा दिखेगा ये पकने के बाद। इसे हम ब्लेंडर जार में डालेंगे ऐसे। ये वंडर शेफ ब्लेंडर जार है, बहुत सारे लोग पूछते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, वहाँ परचेज़ कीजिएगा। मैं यहाँ पे बादाम डाल रही हूँ जो भिगो के रखा था मैंने, अभी छिलका निकाल के डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, सिर्फ न्यूट्रिशन दे इसके लिए मैंने डाला है, क्योंकि बहुत बार ऐसे होता है सर्दी ज़ुकाम में बहुत ज़्यादा नहीं खा पाते बच्चे, पर उन्हें ताकत की ज़रूरत होती है। तो ड्राई फ्रूट ही एक बहुत अच्छा माध्यम है जो कम खाने से भी बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन ताकत दे देता है बच्चों बड़ों को। और ये मैं इसीलिए दिखा रही हूँ यहाँ पे कंसिस्टेंसी, क्योंकि छोटे बच्चे को जब भी दे आप, 1 साल से कम उम्र के बच्चे को बहुत पानीदार नहीं देना है, इतना थिक होना बहुत ज़रूरी है। और बड़े बच्चों को चाहिए तो थोड़ा थिन बना के थोड़ा पानी डाल के आप दे सकते हैं। तैयार है लौकी का सूप। आशा है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई। बहुत सारे बेबी फूड रेसिपीज़ हमारे चैनल में हैं, हिंदी में हैं बहुत सारे वीडियोस, तो उसे चेक करना मत भूलिएगा। और लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हमारे सारे रेसिपीज़ का अपडेट आपको मिलता रहे। चलिए फिर से मिलते हैं अच्छे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार और बाय।